आपकी खिदमत में ये पेश कर रही हूँ कि ये ग्रीन टी और थाइम टी है। ये अगर आपको कोई कफ़ एंड कोल्ड हो रहा हो या इन्फ्लेमेशन हो तो ये बहुत ही बेहतरीन है आपके लिए। थाइम टी तो ये बहुत ही आपके लिए बेहतरीन है। और ये टी बैग है। तो ये थाइम टी और ग्रीन टी तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये आपके ब्लड प्रेशर लेवल को ये सही बनाता है, आपके हार्ट के लिए, आपके स्टमक के लिए, आपके लिवर और किडनी के लिए, आपके ब्रेन फंक्शन और सारी सर से लेकर पाँव तक की बॉडी को सारे जिस्म को ये पाक साफ़ करता है, क्लेंजिंग करता है। और ये मसलन अगर किसी को म्यूकस बहुत ज़्यादा हो रहा हो तो ये म्यूकस को दूर करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। और अगर किसी को इन्फ्लेमेशन हो या फीवर हो और या बहुत खांसी लगी हुई हो, ज़ुकाम हो और बार बार छींकें आ रही हो, स्नीजिंग हो, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके लिए। ये आपको सुबह दोपहर शाम पीना चाहिए उस दौरान। और अगर आपको एलर्जिक रिएक्शन हो तो ग्रीन टी और थाइम टी ये एंटीऑक्सीडेंट है और ये बहुत ही इसमें बहुत ही अच्छी है, सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है। ये आपकी सेहत को बहुत ही बेहतर कर देता है और आपको बीमारियों से पाक साफ़ करता है। अगर आप चाहती हैं कि आप टॉक्सिक गंद बला से आप दूर रहें तो आप ये चाय पिया करें। और इसको आप हफ्ते में 2-3 बार पी सकती हैं। आप इसके फ़ायदे देख लें इंटरनेट पे, ये आपको बहुत पसंद आएगा। थाइम टी बहुत सूथिंग है, बहुत ही अच्छा है, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर किसी को कोई हेडेक हो या कोई सर में दर्द हो रहा हो और ज़ुकाम की वजह से और एलर्जी हो और बार बार छींकें आ रही हो तो ये इस मामले में ये बहुत ही अच्छा है। और ये हमारे लिए, ये हमारी हालत में ये बेहतरी लाता है। और अगर आप ये चाहती हैं कि आप चाय पिए तो आप इसमें थोड़ा सा नीम चम्मच आप उसमें ये डाल सकती हैं, ब्लैक स्ट्रैप मोलेसिस, थोड़ा सा आधा चमचा आप उसमें डाल सकती है और पी सकती है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसकी जो जड़ी बूटियाँ होती हैं वो हमारे मुल्क में काफ़ी मिकदार में पाई जाती है और ये आप हर सीज़न में पी सकती हैं अगर आपको कोई इस किस्म की कोई तकलीफ़ हो तो सबसे पहले आपने दुआ पढ़नी है, आपने दुआ पढ़नी है और आपने इसके बाद ये थाइम टी पीनी है या पीना है। तो आपकी तबीयत में एक तरोताज़गी आ जाएगी, आपकी तबीयत हशाश बशाश हो जाएगी और आपका दिल खुश हो जाएगा, आपका दिल मुअत्तर हो जाएगा इसके पीने से। सब्ज़ चाय और थाइम को मिक्स करके मैंने ये चाय बनाई है और इसमें मैंने कोई गुड़ नहीं डाली है, यानी कि मैंने कोई मीठी चीज़ इसमें नहीं डाली है, चाहे वो नेचुरल है या कोई भी हो। लेकिन मैं बाज़ औक़ात में थोड़ा सा गुड़ मिला देती हूँ या ब्लैक स्ट्रैप मोलेसिस थोड़ा सा आध चम्मच से भी छोटा सा मैं डाल देती हूँ। तो मैं आइंदा भी टिप्स आपकी खिदमत में पेश करूँगी। और ये दूसरी बात मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये कैंसर सेल्स को ये डिस्ट्रॉय करता है। ये कैंसर सेल्स जो होती हैं ये उसको बिल्कुल ख़त्म करने में अहम किरदार अदा करता है और आपकी बॉडी को ये बिल्कुल सही लेवल पे ले आता है। तो आइंदा मैं और टिप्स आपकी खिदमत में पेश करूँगी। तब तक के लिए इजाज़त।